एक दिन जंगल में एक शरारती बाघ को जमीन पर पड़ा एक खिलौना हवाई जहाज मिला। जिज्ञासा से उसने उस पर चढ़कर बटन दबाया। अचानक हवाई जहाज तेज आवाज के साथ चल पड़ा। बाघ घबरा गया और उड़ते उड़ते दूर मैदान में जा गिरा। उतरकर वह हंस पड़ा और बोला, अब मैं फिर कभी उड़ने वाली चीज पर नहीं चढ़ूंगा। जंगल लौटकर उसने अपने साथियों को ये मजेदार घटना सुनाई।